Good morning, students. Today we will again start with the remaining part of our chapter, that is the introduction to the host-parasite relationship. In our previous video, we have studied the parasitoids and the parasitoidism. Now, symbiosis, as you all know, this is very familiar term to you, and you have also learned it about this in your previous classes. So we will revise it and study it in more details. So this is a sort of interaction in which there is positive interaction between the both the species, so that we denote it with the plus for the species A and plus again for the species B. Dono ke dono species jo hai unko benefit ho raha hai. So it is a beneficial interspecific interaction between the two species in which both the species are benefited. ठीक है, अब इसकी करैक्टरिस्टिक्स की बात कर लेते हैं बेटा. करैक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं तो इट इज अ बायोलॉजिकल इंटरेक्शन एंड द ऑर्गेनिज्म विच आर बीइंग इन रिलेशनशिप ऑफ सिम्बियोसिस विद ईच अदर आर कॉल्ड एज द सिम्बियोंट्स. अ टर्म वाज गिवन बाय और द डेफिनेशन ऑफ सिम्बियोसिस वाज गिवन बाय एल्बर्ट वी फ्रैंक दैट इट इज द लिविंग ऑफ द अनलाइक ऑर्गेनिज्म टूगेदर. द टू और द मोर अनलाइक ऑर्गेनिज्म दे लिव together with each other. So this is a association in which both the organisms are benefited. Now in symbiosis there are two further subtypes. One is proto-cooperation and another is the mutualism. Now in case of the proto-cooperation, it is not a compulsory association between the two symbionts. The two symbionts वो साथ में रह भी सकते हैं, नहीं भी रह सकते हैं. ठीक है, वो अपनी लाइफ अलग अलग भी जो है वो स्पेंड कर सकते हैं. बट इन द सेकेंड सब टाइप, दैट इज द म्यूचुअलिज्म, द टू सिम्बियॉन्ट्स दे रिमेन फॉर ईच अदर थ्रू आउट द लाइफ एंड दे कैन नॉट स्पेंड देयर लाइफ विदाउट ईच अदर. दैट मीन्स दे आर टोटली इंटरडिपेंडेंट अपॉन ईच अदर. Now on the basis of the physical attachment, how they are attached, it is again symbiosis is of two type, conjunctive symbiosis and the disjunctive symbiosis. Conjunctive means when there is a physical attachment between the two symbionts. जो दो organism जिनमें symbiosis हो रहा है वो आपस में physically attached होते हैं. So such type of symbiosis is called as the conjunctive symbiosis. And when there is no physical attachment, no bodily attachment between the two symbiotic organism, then it is a disjunctive symbiosis. Now on the basis of the site where the two symbionts are present, it is of two type, that is the ectosymbiosis and the endo. Ectosymbiosis is a sort of symbiosis in which one symbiont that live on the surface of the other symbiont. Both may be of same size or the one may be of smaller size. Mostly one is of smaller size and another is of the larger size. They both, the smaller one that lives over the larger one, ye uske upar rehta hai, uske body ke andar nahi reh raha hai, body ke bahar hi hai. That's why we call it as a ectosymbiont. And the example is the cleaner fish, that is the Labordes, which lives over a larger fish, that is the Epinephilis. Now this smaller fish that removes the dead skin and the external parasites of the Epinephilis. So both are in symbiotic relationship, but this fish that lives over the body surface of this larger fish. Now in case of the endosymbiosis, in this one symbiont that lives within the body or within the tissue of the another symbiont, so it is called as the endosymbiosis. And very common example you have studied is the nitrogen fixing bacteria which is present in the root nodules of the leguminous plant. Right, now studying the details of the two types of the symbiosis, as you all know that there is two type of symbiosis, proto cooperation, mutualism. As I have told you recently, proto cooperation, this is a type of positive interaction between the two different types of species in which the two species live together and their chances of increases. अगर दोनों species साथ में रहते हैं, जैसे example दिया यहाँ पे, दोनों species एक crocodile है और यहाँ पर आपका एक bird है, they are both having the association. अगर ये दोनों साथ में रहते हैं तो दोनों के survival के chances जो है वो ज्यादा है, लेकिन अगर अलग भी रहते हैं तो कोई ज्यादा इनको फर्क नहीं पड़ता, ये अलग भी रह सकते हैं. ठीक है,
नो डाउट कि दे देयर एसोसिएशन इज बेनिफिशियल बट दे कैन लिव सेपरेटली ऑल्सो. नाउ दिस इज अ टाइप ऑफ अ फैकल्टेटिव एसोसिएशन. ठीक है, फैकल्टेटिव है, मीन्स इट इज नॉट अ कंपल्सरी एसोसिएशन, इट इज नॉट एन ऑब्लिगेटरी एसोसिएशन, इट इज अ फैकल्टेटिव और अ ऑप्शनल टाइप ऑफ द एसोसिएशन. सो सच टाइप ऑफ एसोसिएशन इज कॉल्ड एज द प्रोटो कोऑपरेशन. Different examples are cited in your books. First example is of your tick bird. Tick bird that lives, that comes and feed the different parasites which are present over the skins of the skin of the rhinoceros. And these parasites may be ticks or lice or lices or mites. Now, what happens? The rhinoceros, it would allow the bird, this tick bird, that is Bouphagus erythrauncus, that this bird can have the lices, ticks and mites over its body to eat, and in return the rhinoceros will get rid of these parasites. ठीक है, जो bird है उसको food मिल रहा है और rhinoceros जो है उसके body के ऊपर से ये जो parasites है जो उसके basically उसके blood को suck करते हैं, sanguivores है, उनसे उसको जो है वो छुटकारा मिल रहा है. Now the next is the diagram given here. It is the proto cooperation between the crocodile bird and the crocodile. Now this crocodile bird, that is the pulvianus, ये क्या करेगा, crocodile अपना मुंह खोल के रखता है और ये bird आएगा यहां पर, उसके अंदर जो इसके mouth में जो leeches आ जाती हैं. You all know crocodile जो है वो पानी में भी रहता है, बहुत टाइम अपना पानी में निकालता है, तो पानी में बहुत सारे लीचेस जो है वो प्रेजेंट होते हैं, वो लीचेस इसके माउथ में चले जाते हैं जब ये खाना खाता है. तो लीचेस दे सक द ब्लड ऑफ दिस एनिमल दैट इज द क्रोकोडाइल. सो क्रोकोडाइल ओपन इट्स माउथ एंड दिस बर्ड दैट इज द क्रोकोडाइल बर्ड विल गो इन साइड द माउथ एंड विल टेक आउट द लीचेस. ठीक है, तो इसको फूड मिल गया और ये जो हमारा क्रोकोडाइल है इसको क्या हुआ, इट विल गेट रिड ऑफ द पैरासाइट्स और दीज लीचेस विच आर सकिंग इट्स ब्लड. नाउ अनदर इज द एसोसिएशन बिटवीन द हर्मिट क्रैब एंड द हाइड्रेटिना. दिस हर्मिट क्रैब क्या होता है, एक क्रैब होता है. क्रैब यू ऑल नो दीज कम अंडर द फाइलम आर्थ्रोपोडा. कि क्रैब जो है, हर्मिट क्रैब बेसिकली अपने ऊपर एक गैस्ट्रोपोड शेल को लेके हमेशा मूव करता है. आपने बहुत बार इसको अगर आप नेशनल ज्योग्राफिक या एनिमल प्लैनेट देखते हैं तो उसमें बहुत बार आता है हर्मिट क्रैब. हर्मिट क्रैब एक ऐसा क्रैब है, वो अपने बॉडी के ऊपर हमेशा एक गैस्ट्रोपोड जैसे कि पाइला का जो शेल है वो उसको अपनी बॉडी के ऊपर रखता है ताकि उसकी बॉडी को प्रोटेक्शन मिल सके. ठीक है, नहीं तो उसको प्रेडेटर्स बहुत जल्दी खा लेंगे. तो ये जो हमारा हर्मिट क्रैब है, इसका डायग्राम नेक्स्ट पेज में भी बना हुआ है, ये हमेशा अपने ऊपर कई बार बहुत सारे एनिमल्स को एसोसिएशन में रखते हैं, जिसमें कि आपका हाइड्रेक्टिना भी है. हाइड्रेक्टिना दैट बिलोंग्स टू सीलेंट्रेट्स. ठीक है, इट इज अ सीलेंट्रेट एंड यू हैव स्टडीड इन योर फर्स्ट एड दैट दिस सीलेंट्रेट्स दे हैव स्पेशल स्टिंगिंग सेल्स प्रेजेंट ओवर देयर बॉडी विच हेल्प इन प्रोटेक्शन. ठीक है, ये स्टिंगिंग सेल्स प्रोटेक्शन भी करते हैं और नरिशमेंट के लिए या प्रे को कैप्चर करने में मदद करते हैं. तो हाइड्रेक्टिना जो है वो हर्मिट क्रैब को प्रोटेक्ट करेगा विद द हेल्प ऑफ इट्स स्टिंगिंग सेल्स की हेल्प से उसको प्रोटेक्ट करेगा. जबकि जो आपका हर्मिट क्रैब है, हर्मिट कैट क्या करेगा, इसको हर्मिट क्रैब इसकी इसको यहां से वहां एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में हेल्प करेगा. तो डिफरेंट फीडिंग साइट्स पे ले जाने के लिए जो है वो इसको हेल्प करेगा. ठीक है, और साथ ही में जब हर्मिट क्रैब फूड लेता है तो जो बिट्स ऑफ फूड गिरते हैं वो भी आपका हाइड्रेक्टिना जो है वो ले लेता है. दैट मीन्स बोथ आर लिविंग इन अ स्मूथ प्रोटो कोऑपरेटिव एसोसिएशन. वन मोर एसोसिएशन बिटवीन हर्मिट क्रैब एंड सी एनिमोन इज सीन एंड विच इज वेरी कॉमन. ये आपने भी बहुत बार देखा होगा. ये देखें आप, यहां पर एक्चुअली दिखाया नहीं है, ये एक शेल आ जाएगा, पहले गैस्ट्रोपोड शेल आ जाएगा. ठीक से दिखा नहीं है, बनाया बट इट्स नॉट वेरी मच क्लियर. गैस्ट्रोपोड शेल आपने बहुत बार देखा होगा, पाइला आपने देखा ही है. आपके घर में जो शंख होता है उसका उसी तरह का शेल होता है, उस शेल के अंदर ये हर्मिट क्रैब है. दिस इज द बॉडी ऑफ द हर्मिट क्रैब विच इज आउटसाइड एंड द अदर पार्ट ऑफ द बॉडी इज इनसाइड दिस गैस्ट्रोपोड शेल. ये गैस्ट्रोपोड शेल के बाहर इसके जो है वो क्लॉज आए हुए हैं, बाकी बॉडी जो है वो शेल के अंदर है. अब इस शेल के ऊपर ही हमारा ये जो है सी एनिमोन जो है वो रह रहा है. अब सी एनिमोन, यू ऑल नो सी एनिमोन और द मेट्रीडियम इज अगेन अ सीलेंट्रेट्स. इसके टेंटिकल्स हैं, इसके ऊपर जो है वो स्टिंगिंग सेल
प्रेजेंट हैं जिसकी मदद से इट विल प्रोटेक्ट द एनिमल फ्रॉम इट्स एनिमीज एंड द हर्मिट क्रैब विल टेक दिस सी एनिमल टू द डिफरेंट फीडिंग साइट्स एंड हेल्प इन इट्स रिप्रोडक्शन ऑल्सो. जब ये गैस्ट्रोपोड जब शेल छोटा पड़ जाता है इस हर्मिट क्रैब को तो ये अपने गैस्ट्रोपोड शेल को शेड कर देता है, उसको साइड पे कर देता है और नया गैस्ट्रोपोड शेल लेता है. ठीक है, नए गैस्ट्रोपोड शेल में जो है अपनी बॉडी जो है वो मूव कर देता है. तो जब अपनी बॉडी मूव करेगा नए गैस्ट्रोपोड शेल में तो साथ में ये सी एनिमोन को भी उस नए गैस्ट्रोपोड शेल के ऊपर मूव कर लेता है. और कई बार ये मूवमेंट में जब ये सी एनिमोन जो है वो नए गैस्ट्रोपोड शेल पे जा रहा होता है इसके साथ, जब इसको ये मूव करता है, इसकी हेल्प करता है हर्मिट क्रैब, दैट हेल्प्स द सी एनिमोन टू मूव ओवर द अनदर गैस्ट्रोपोड शेल, समटाइम इट्स बॉडी दैट उस बॉडी जो है वो रप्चर हो जाती है बीच से. बॉडी जब रप्चर हो जाएगी तो ये जो सीलेंट्रेट्स होते हैं, स्पेशली ये जो आपका मेट्रीडियम या सी एनिमोन है, इट हैव अ हाई पावर ऑफ रीजनरेशन. तो जो इसका पार्ट जो इसका ब्रेक हो गया वहां से न्यू पार्ट जो है वो डेवलप हो जाएगा, यानी कि रीजनरेशन जो है वो हो जाएगी. सो इट ऑल्सो एक्ट एज अ बर्डिंग सॉर्ट ऑफ फॉर द सी एनिमोन, बर्डिंग भी एक तरह से जो है वो हो जाएगी. ठीक है, ऐसे बहुत से हमें और एग्जाम्पल दिए हैं, जैसे आपका एग्जाम्पल है फाइसेलिया, एसोसिएशन बिटवीन फाइसेलिया एंड नोमियस विस्ट. फाइसेलिया इज द पोर्तुगीज मैन ऑफ वॉर, वेरी इंपॉर्टेंट स्पेसिमेन, यू हैव सीन इन योर फर्स्ट ईयर. इसके साथ एक फिश रहती है नोमियस फिश. ये नोमियस फिश जो है ऑब्वियसली बात है फाइसेलिया जो है एक बहुत स्ट्रांग सीलेंट्रेट है, इसके जो स्टिंगिंग सेल्स है इट विल प्रोटेक्ट द फिश, फिश को प्रोटेक्ट करेगा फ्रॉम द डिफरेंट एनिमीज. और जबकि जो फाइसेलिया है इट विल गेट द फूड विद द हेल्प ऑफ द फिश. फिश जब कोई फूड खाएगी, कोई प्रे को पकड़ेगी, तो जो बिट्स ऑफ फूड गिरेंगे तो वो फाइसेलिया जो है वो एज अ फूड यूज कर लेंगे. ऐसे ही कैटल और बर्ड का एसोसिएशन, ये तो बहुत कॉमनली अगर गांव वगैरह में आपने ध्यान दिया होगा कि जब कैटल जो है व्हेन देयर कैटल्स आर ग्रेजिंग इन द ग्राउंड्स देन यू हैव सीन मेनी ऑफ द बर्ड्स दे सेट ओवर द कैटल टू टेक द टिक्स और माइट्स विच आर प्रेजेंट एज अ पैरासाइट्स ओवर द कैटल. सो द कैटल दैट गेट रीड ऑफ द these ticks and mites and the birds they get food. So this is also an association. Another is this is the association between clownfish and the sea anemone. Sea anemone kaun sa wala, yahi wala hai sea anemone animal. Sea anemone jo hai uske sath clownfish rehti hai. Sea anemone jo hai it will protect the clownfish with the help of its stinging cells and this sea and this clownfish when it ईट फूड इट गिव्स बिट्स ऑफ फूड. जो बिट्स ऑफ फूड गिर जाते हैं वो सी एनिमोन ले लेगा, साथ ही में जो उसका रिट्रीटरी फेकल मटीरियल होता है इट इज ऑल्सो यूज बाय द सी एनिमोन फॉर इट्स नरिशमेंट. सो दिस इज प्रोटो कॉपरेशन. नेक्स्ट इज द म्यूचुअलिज्म. म्यूचुअलिज्म इज एन एसोसिएशन इन विच बोथ आर बेनिफिटेड एंड द बोथ आर इम्पॉर्टेंट फॉर देयर ग्रोथ एंड सर्वाइवल. इसमें जो दोनों के दोनों सिम्बियॉन्स हैं वो एक दूसरे के बिना सर्वाइव नहीं कर सकते हैं. सो दिस इज अ ऑब्लिगेटरी एसोसिएशन और अ कंपल्सरी एसोसिएशन. ठीक है, इसमें दोनों जो सिम्बियॉन्स हैं उनको हमेशा साथ में ही रहना पड़ेगा. नाउ मेनी एग्जांपल्स आर गिवन इन योर बुक. फर्स्ट एग्जांपल इज बिटवीन एनिमल एंड एनिमल, म्यूचुअलिस्टिक बिहेवियर बिटवीन एनिमल एंड एनिमल. हमने घर में बहुत बार देखा है, आजकल हमारा रेनी सीजन है तो रेनी सीजन में हमें पता है हमारी जो लकड़ी है वो उसमें दीमक लग जाती है. ठीक है, सो दीमक मींस टर्माइट. सो यू ऑल नो दैट टर्माइट इज एन एनिमल. टर्माइट जो है वो एक एनिमल है, इट इज इट बिलोंग टू इंसेक्टा. चाहे टर्माइट्स हो चाहे कोई भी एनिमल हो, कोई भी एनिमल हमारे नेचर में ऐसा नहीं है विच कैन डाइजेस्ट द सेलुलोज. अभी टर्माइट जो वो खाती लकड़ी को, लकड़ी क्या है बेसिकली, वुड इज व्हाट, वुड जो हमारे घर में है, हमारे जो जो हमारा फर्नीचर है, चाहे वो हमारा सोफा है या अलमीराज है या आपके डोर्स हैं, दिस द वुड प्रेजेंट देयर इज एक्चुअली व्हाट, इट इज अ सेलुलोज. वो सेलुलोज से बनी हुई है, तो सेलुलोज को ये टर्माइट डाइजेस्ट नहीं कर सकती. सो व्हाट हैपेंस, द टर्माइट दैट हैव अ सिम्बियंट इन इट. एक सिम्बियॉन्ट इसके पास है, वो सिम्बियॉन्ट कौन है, दिस इज अ प्रोटोजोन कॉल्ड एज ए ट्राइकोनिम्फा कैंपेन्यूला. दिस ट्राइकोनिम्फा कैंपेन्यूला इज अ सिम्बियोटिक प्रोटोजोन दैट लिव्स इन द इंटेस्टाइन ऑफ दिस टर्माइट एंड हेल्प इन द डाइजेशन ऑफ द सेलुलोज. ठीक है, टर्माइट इटसेल्फ इज नॉट एबल टू डाइजेस्ट द सेलुलोज बट विद द हेल्प ऑफ द ट्राइकोनिम्फा इट डाइजेस्ट द सेलुलोज एंड बोथ लीड एंड ट्राइकोनिम्फा व्हाट इट गेट्स, ट्राइकोनिफा इज गेटिंग द फूड डाइजेस्टेड फूड, उसको भी फूड मिल रहा है और साथ में उसको शेल्टर भी जो है वो मिल रहा है. सो बोथ द पार्टनर्स दे आर लीडिंग अ
म्यूचुअलिस्टिक लाइफ, ठीक है, जो सेलुलोज ये डाइजेस्ट करेगा वो अपने पार्टनर को भी देगा और खुद के लिए भी वो यूज करेगा. नाउ द एफिड एंड आंट एसोसिएशन, एफिड्स मैंने आपको कल भी बताया था पिछले वीडियो में, एफिड्स जो हैं वो आपके होमोपचा में आते हैं एंड दे आर अगेन इंसेक्ट्स. इनका जो एक्सक्रीटरी वेस्ट होता है वो उसको हनी ड्यू बोलते हैं. जब ये प्लांट्स के ऊपर फीड करता है तो उसका जो एक्सक्रीटरी वेस्ट है वो ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में जो है प्लांट्स के ऊपर हमें देखने को मिलेगा जिसके ऊपर ये प्रेजेंट होते हैं. एंड दिस इज सुगरी, सुगरी होता है वो, थोड़ा सा स्वीट होता है. तो उस सुगरी स्वीट इनका जो एक्सक्रीटरी वेस्ट है उसको खाने के लिए इसके साथ जो है वो कुछ आंट्स जो है वो एसोसिएशन में रहती है. तो आंट्स क्या करेंगी, इन कुछ एफर्ट्स को या उनके एफर्ट्स के जो एग्स होते हैं उनको अपने नेस्ट पे ले जाती है और वहां पर उनको फीड करती रहती है, एफर्ट्स को फीड करती रहती है. व्हाई? बिकॉज व्हेन द एफर्ट विल फीड दे विल एक्सक्रीट द वेस्ट प्रोडक्ट, और जो उनका अनडाइजेस्टिव फूड या एक्सक्रीटरी वेस्ट होगा, डाइजेस्टिव वेस्ट जो होगा उनका, डाइजेस्टिव वेस्ट विच इज द हनी ड्यू इज सुगरी. तो वो आंट जो है वो एज अ फूड खुद को यूज कर लेती है. ठीक है, एफर्ट्स को क्या मिलेगा बदले में, एफर्ट्स को बदले में प्रोटेक्शन मिल रही है और फूड के लिए कोई एफर्ट नहीं करना पड़ रहा है, फूड उनको आंट्स जो है वो लेके आ रही है. सो बोथ आर बेनिफिटेड. नाउ म्यूचुअलिस्टिक बिहेवियर बिटवीन प्लांट एंड एनिमल, प्लांट्स एंड एनिमल्स का हमने बहुत बार हमने तब से पढ़ना स्टार्ट किया जब से हमने साइंस स्टार्ट की है. यू ऑल नो पॉलिनेशन, पॉलिनेशन हम थर्ड फोर्थ में पढ़ लेते हैं, फोर्थ फिफ्थ में पढ़ लेते हैं. पॉलिनेशन में जो है वो बहुत सारे एनिमल्स जो है वो हेल्प करते हैं. हनी बीज आर दी मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉलिनेटर्स ऑफ द फ्रूट्स एज वेल एज ऑफ द फ्लावर्स. तो आपने देखा होगा जब मार्च अप्रैल का सीजन होता है तो बहुत सारे बीज जो है वो आपको इंसेक्ट्स जो है वो नजर आएंगे जो फ्लावर्स के ऊपर बैठे होंगे. सो व्हाट दे आर गेटिंग द स्वीट नेक्टर ऑफ द फ्लावर, द बी और द अदर बटरफ्लाइज और द अदर इंसेक्ट फीडिंग पॉलिनेटिंग द फ्लावर्स विल गेट द स्वीट नेक्टर, विल गेट द स्वीट नेक्टर ऑफ द प्लांट एंड insects are getting the sweet nectar whereas the plant or the flower is being pollinated with the help of the insect. So such type of insect pollination is called as the entomophily. You have studied it also earlier in your junior classes. Now the next is और बहुत सारे एग्जाम्पल्स ये देखो, दिस इज द पॉलिनेशन विद द हेल्प ऑफ द बर्ड्स, हमिंग बर्ड्स एंड मेनी स्मॉल बर्ड्स, दे हेल्प इन द पॉलिनेशन ऑफ द फ्लावर्स. सो अगेन द बेनिफिट इज सेम, दैट द एनिमल और द बर्ड इज गेटिंग द स्वीट नेक्टर ऑफ द फ्लावर्स व्हेयरएज द फ्लावर इज बीइंग पॉलिनेटेड विद द हेल्प ऑफ दीज बर्ड्स. नाउ द म्यूचुअलिस्टिक बिहेवियर बिटवीन द एनिमल एंड बैक्टीरिया, एनिमल एंड बैक्टीरिया वेरी क्लासिक एग्जाम्पल. ऑल द केटल दे टेक ग्रीन ग्रास, सो द ग्रीन ग्रास एंड द अदर ग्रासेस दे कंटेन, इट कंसिस्ट ऑफ सेलुलोज. सेलुलोज जो है आपको मैंने अभी बताया, नो एनिमल इज एबल टू डाइजेस्ट द सेलुलोज. सो देयर इज अ बैक्टीरिया लिविंग इन द, ये आपने कंपैरेटिव में भी पढ़ा हुआ है जब आपने फर्स्ट ईयर में कंपैरेटिव पढ़ी हुई है, कंपैरेटिव स्टडी ऑफ द वर्टिब्रेट्स किया, तो उसमें देखा है आपने रूमिनेंट स्टमक पढ़ा है. तो रूमिनेंट्स के स्टमक में एक बैक्टीरिया होता है कॉल्ड एज द रूमिनोकोकस. दिस रूमिनोकोकस बैक्टीरिया एक्चुअली हेल्प इन द डाइजेशन ऑफ द सेलुलोज विद द हेल्प ऑफ द एंजाइम सेलुलेज. ठीक है, तो जिसकी वजह से जो आपका एनिमल है, जो कैटल है, दे आर एबल टू डाइजेस्ट द सेलुलोज एंड दे कैन हैव देयर फूड. नेक्स्ट इज द म्यूचुअलिस्टिक बिहेवियर बिटवीन प्लांट्स एंड फंगस, ये भी हमने बॉटनी में बहुत अच्छे से पढ़ा है. हमने लाइकन्स पढ़े हैं, लाइकन्स आर द ऑर्गेनिज्म विच हैव द एसोसिएशन ऑफ द एल्गी एंड द फंगाई. इसमें एल्गी का कॉन्टेंट जो होता है वो ज्यादा होता है, अप्रोक्सीमेटली 95% ऑफ द ऑर्गेनिज्म दैट कंसिस्ट ऑफ एल्गी एंड 5% कंसिस्ट ऑफ द फंगस. नाउ द फंगस व्हाट इट डू, इट मेक अ प्रोटेक्टिव कवरिंग ओवर द एल्गी एंड also help in the absorption of the moisture and the minerals to the algae cells. Whereas the algae जो है उसको protection मिल रही है, minerals मिल रहे हैं और moisture मिल रहा है, जबकि fungus को क्या मिल रहा है, fungus is not able to prepare its own food. So the green alga will provide food to the fungus. So this sort of association is called as lichens. अब ऐसे ही हमने बहुत ज्यादा हमने जो बॉटनी हमने पढ़ी हुई है तो हमने बहुत सारे एसोसिएशन और देखे, जैसे ये माइक्रोराइजा. माइक्रोराइजा इज द एसोसिएशन बिटवीन द हाइफे ऑफ द फंगस
fungus hyphae and the roots of the higher plants. This fungus, they live in association of the roots of the higher plants. जो आपको roots हैं वो उसको obviously बात है, roots उसको food provide करेंगे, shelter provide कर रहे हैं. Roots जो है उसको food मिलेगा leaves के through, तो वो food जो है वो share करेंगे इसके साथ, अपने fungal hyphae के साथ share करेंगे, और shelter भी मिल रहा है इसको, fungus को shelter मिल रहा है, food मिल रहा है. और root को क्या help मिल रही है, root जो है it is being benefited by the absorption of water and the minerals. ठीक है, जो fungus है वो अपने आसपास के soil से जो है water and minerals उनके absorption में help करेगा. So this is association between the plant and the fungus. Now association between the plant and the bacteria, you all know nitrogen fixing bacteria, that is the rhizobium, is present in the leguminous plants. This is the diagram shown in your book. This is the diagram. So here is the diagram of our nodulated roots of some leguminous plants. आपके जितने भी legumes हैं, चाहे वो peas हैं या और बाकी legumes हैं, उनके roots में, root nodules में ये जो rhizobium bacterium है, it is present. So rhizobium bacterium is getting the food and shelter, whereas it helps in the fixation of nitrogen from the atmosphere. तो ये plant को जो है वो nitrogen provide कर रहा है. Next are the examples of, ये जैसे आपका example दिया है Riftia. Riftia is the giant tube worm. This giant tube worm that lives in the deep sea. काफी deep sea में ये रहता है. तो ये जो tube काफी बड़ा होता है ये worm. ये आपको पता ही है. Riftia जो है वो एक annelid है. ठीक है, जिस तरह से आपका earthworm annelid है, वैसे Riftia भी एक annelid है. That lives in the deep sea. So in the deep sea उसके पास जो है अपना डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं होता, इसका डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो कंप्लीट नहीं है. ठीक है, तो ये अपना फूड कैसे लेगा, इसके अंदर जो है वो एंडोसिम्बियोटिक बैक्टीरिया रहते हैं. एंडो मीन्स लिविंग विद इन द बॉडी, इसके बॉडी के अंदर जो वो बैक्टीरिया रहते हैं, एंड दीज बैक्टीरिया दे मेक देयर फूड विद द प्रोसेस ऑफ कीमोसिंथेसिस. कीमोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस इज द मेकिंग ऑफ फूड विद द हेल्प ऑफ द लाइट chlorophyll, whereas the chemosynthesis is the process of making of the food by the use of some of the chemicals. So the chemosynthetic bacteria are present within the body of this Riftia, and Riftia जो है वो क्या करेगा, वो कैसे ये bacteria chemosynthesis करेंगे, जो आसपास का ये हमारा जो deep sea environment है, यहाँ पे काफी सारी hydrogen sulfide, methane वगैरह जो gases present है वो अपनी body के अंदर लेके आएगा, और इन्हीं gases की मदद से जो वो chemosynthetic कीमोसिंथेसिस की हेल्प से जो ये बैक्टीरिया है ये फूड बनाएगा. ठीक है, सो दिस इज ऑल अबाउट योर म्यूचुअलिज्म. नाउ द नेक्स्ट एग्जांपल और द नेक्स्ट एसोसिएशन इज द कमेंसलिज्म. कमेंसलिज्म इज द एसोसिएशन इन विच द वन स्पीशी इट इज अगेन अ पॉजिटिव इंटरेक्शन इन विच द स्मॉलर वन, जो छोटा वाला होता है एनिमल, इट इज ऑलवेज बेनिफिटेड. And the bee host or the larger animal, which is the host, is not benefited nor harmed. Parasitism भी ऐसा था, लेकिन parasitism में यहाँ पे host जो था उसके ऊपर negative effect पड़ रहा था. ठीक है, तो that was a negative interaction. But commensalism is a positive interaction in which the smaller animal called as the commensal is being benefited, and the larger animal that is the host that is neither harmed nor benefited. So we have many examples here. First example is of epiphytes. Epiphytes are the plants which grow over the other plants. देखिए यहाँ पे हमारे पास असनिया, अलेक्टोरिया कुछ प्लांट्स होते हैं. दे ग्रो ओवर द अदर ऑर्चिड्स, पाइन्स वगैरह के ऊपर ये लगे होते हैं. तो ये जो प्लांट है इट इज गेटिंग द सर्फेस, इसको ये सर्फेस जो सबस्ट्रेट प्रोवाइड हो रहा है जिसके ऊपर ये अपने आप ग्रो कर रहा है, लेकिन ये प्लांट जो है अपने आप में क्या है, क्लोरोफिलस है. दैट मीन्स दिस इज ग्रीन इन कलर. इट डू नॉट डिपेंड फॉर द फूड ऑन इट्स होस्ट. दिस कमेंसल प्लांट दैट डू नॉट डिपेंड फॉर द फूड. ठीक है, जो पैरासाइट्स होते हैं वो फूड और नरिशमेंट डिराइव करते हैं अपने होस्ट से, लेकिन कमेंसल जो है इसको सिर्फ यहाँ पे जो है वो स्पेस मिल रहा है, शेल्टर मिल रहा है, बट इट इज नॉट डिराइविंग द फूड. ठीक है, इट ग्रोज सम स्पेशल हैंगिंग रूट्स. हैंगिंग रूट्स कुछ ये अपने ग्रो कर लेता है जिसकी वजह से वो इट कैन टेक वाटर. वाटर जो है वो एटमॉस्फेयर से ले रहा है. ठीक है, ये वाटर भी नहीं ले रहा है इससे, इससे सिर्फ क्या ले रहा है, शेल्टर ले रहा है और सर्फेस जो है इसको प्रोवाइड हो रहा है. नेक्स्ट एग्जाम्पल इज द एपिजोन्स. एपिजोन्स
भी आपके यहाँ पे दिए हुए हैं. एपिसोड्स दीज आर द एनिमल्स, जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है आपके इकाइनस का, दैट इज योर इकाइनस और वी कॉल इट एज द सकर फिश. एपिसोड्स आर द एनिमल्स विच फिक्स ऑन द अदर प्लांट्स और एनिमल्स. ठीक है, तो ये एक फिश है. फिश का आपको जो है वो यहाँ पे दिखाया हुआ वेंट्रल साइड, वेंट्रल साइड यानी नीचे वाला साइड है. ठीक है, ये इसका स्नाउट है, माउथ है ऊपर वाली तरफ. तो इसके वेंट्रल सरफेस पे यहाँ पे एक सेक्टोरियल डिस्क प्रेजेंट है. सेक्टोरियल डिस्क, दिस इज मेंट फॉर द अटैचमेंट. दिस सेक्टोरियल डिस्क, विद द हेल्प ऑफ दिस सेक्टोरियल डिस्क, दिस एकाइनस और द सकर फिश, इट विल अटैच टू द लार्जर फिश एंड दिस लार्जर फिश आर मोस्टली शार्क्स. ये शार्क के साथ जुड़ जाएगी. ठीक है, तो शार्क के साथ जुड़ जाएगी तो उसको क्या बेनिफिट मिल रहा है? ये जब शार्क खाना खाएगी तो जो बिट्स ऑफ फूड जो गिरेंगे, जो बिट्स ऑफ फूड गिरेंगे उसको ये यूज कर लेगी एज अ फूड. और ये खुद शार्क को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है. इट डू नॉट टेक द ब्लड ऑफ द शार्क एंड इट डू नॉट ट्रांसमिट एनी डिजीज और एनी अदर हार्म टू द शार्क. शार्क को कोई नुकसान नहीं हो रहा है, लेकिन शार्क की हेल्प से इसको फूड मिल रहा है, क्योंकि शार्क जहां जहां जाएगी फूड की सर्च में, इसको भी वो आसानी से वहां पे पहुंच जाएगी और शार्क जो फूड खाएगी वो भी इसको मिल जाएगा. ठीक है, सो दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ द कमेंसल, दैट इज द एपिसोड्स. नेक्स्ट इज ऑफ योर, और बहुत सारे एग्जाम्पल दिए, जैसे हम ये कर लेते हैं. जैसे यहाँ पे दिया आर्टिक फॉक्स. आर्टिक फॉक्स क्या होते हैं? आर्टिक फॉक्स इज अ फॉक्स दैट ऑलवेज फॉलोज द सील्स एंड द जैकल्स. सील्स और जैकल्स के साथ साथ रहते हैं. क्यों? ये जो है, जब लाइन्स, सील्स और जैकल्स किसके पीछे होते हैं? हमेशा लाइन्स के पीछे होते हैं. आपने देखे होंगे जैकल्स, तो जब लाइन्स जो है जब खाना खाते हैं तो कुछ जो वो फूड रह जाता जो वो नहीं खाते हैं तो वो उसको जो है वो खाते हैं. ठीक है, सो दिस इज अ सॉर्ट ऑफ कमेंसल बिहेवियर. नाउ द लास्ट टॉपिक ऑफ द चैप्टर इज द जूनोसिस. नाउ व्हाट इज जूनोसिस? जूनोसिस इज अ डिजीज और द इन्फेक्शन दैट इज नेचुरली ट्रांसमिटेड फ्रॉम वर्टिब्रेट होस्ट टू द ह्यूमन. यानी कि ये जो डिजीज है, एक ऐसा ट्रांसमिशन जो डिजीज जो है बेसिकली किसी और एनिमल को है. द एनिमल इज इटसेल्फ अ वर्टिब्रेट. एनिमल अपने आप में वर्टिब्रेट है, लेकिन जब वो डिजीज किसी और रीजन से ह्यूमन तक पहुंच जाता है, देन वी कॉल इट एज द ज़ूनोसिस. सो ज़ूनोसिस इज व्हाट? इट इज द इन्फेक्शन विच इज ट्रांसमिटेड नेचुरली टू द ह्यूमन बाय एनी वर्टिब्रेट एनिमल. किसी और वर्टिब्रेट एनिमल का जो कोई डिजीज है, कोई इन्फेक्शन है जो है वो ह्यूमन को हो रहा है, तो दैट इज कॉल्ड एज द ज़ूनोसिस. नो मेनी ऑफ द एग्जाम्पल यू विल स्टडी फर्दर इन योर चैप्टर. सम एग्जाम्पल आर गिवन हियर. फर्स्ट इज द वायरस बॉर्न ज़ूनोटिक डिजीज. दैट मीन्स द वायरस इज द रीजन ऑफ दिस ज़ूनोटिक डिजीज. फॉर एग्जाम्पल, द फर्स्ट एग्जाम्पल साइटेड हियर इज द जीका वायरस. नाउ दिस जीका वायरस डिजीज इज कॉज ड्यू टू द पैथोजन. पैथोजन इज द व्हाट? डिजीज कॉजिंग एजेंट. सो डिजीज कॉजिंग एजेंट हियर इज जीका वायरस. द एनिमल्स, जो एनिमल्स जिनको ये जीका वायरस होता है वो आगे आपके चिंपैंजीज आगे, मंकीज आगे, बबून्स आगे. लेकिन इन चिंपैंजीज, मंकी, बबून से ये जो जीका वायरस है दैट इज बीइंग कैरिड टू द ह्यूमन. ह्यूमन इज नॉट द नेचुरल होस्ट बट इट इज बीइंग कैरिड टू द ह्यूमन फ्रॉम दिस एनिमल. वाई? बाय सम वेक्टर्स एंड दीज वेक्टर्स और द मोड्स ऑफ ट्रांसमिशन आर सच एज एडीज मॉस्किटो और मंकीज बाइट. ठीक है, तो ये जब इन एनिमल्स को, जिस चिंपैंजी है, गोरिल्ला है, इसको अगर जीका वायरस है और इसको एडीज मॉस्किटो बाइट कर लेता है, फिर वो एडीज मॉस्किटो जो ह्यूमन को बाइट कर लेता है, देन द ह्यूमन दैट ऑल्सो बिकम suffered with the Zika virus. Now these symptoms are there, that is the, if you have Zika virus, you will feel fever, red eyes, joint pain and skin rashes etc. Next is the bird flu. ये common से आपने दो तीन example कर लेना है. Bird flu हमें पता है, बहुत सारे bird flu जो है वो आप तक आ चुके हैं. H1N1 है, चाहे H5N1 है, ये जो है influenza सॉर्ट ऑफ ये आपके जो है वायरसेस हैं, ये बर्ड्स से मिला है, क्योंकि बर्ड फ्लू नाम है तो ये वाइल्ड बर्ड्स में होते हैं और डोमेस्टिकेटेड चिकन्स में भी ये जो है ये वाला वायरस आपको देखने को मिलेगा. तो जब आप इनके क्लोज कॉन्टेक्ट में आते हैं, व्हेन यू कम इन क्लोज कॉन्टेक्ट विद द बर्ड्स हैविंग द बर्ड फ्लू, यू ऑल्सो गेट द डिजीज दैट इज द बर्ड फ्लू. एंड इन केस ऑफ द बर्ड फ्लू, पीछे जो कुछ साल पहले बर्ड फ्लू बहुत फैला हुआ था, जिसकी वजह से बहुत सारे चिकन जो थे वो मार दिए थे, उनको उनकी स्लॉटरिंग कर दी गई थी. तो द सिम्टम्स आर द फीवर, कफ, मसल एक्स एंड द इट मे ऑल्सो लीड टू द निमोनिया.
Now the next is the bacteria borne zoonotic disease. ये तो था, हो गया ना वायरस वाला. इस वायरस वाले में आपका कोरोना वायरस भी आ गया है. देखो बुक में कोरोना वायरस, यू ऑल नो SARS कोरोना वायरस, COVID-19 जो हमें 2019 में हमें जो है वो चाइना में इसकी जो इसकी आइडेंटिफिकेशन हुई थी. और ये कैसे होता है, ड्रॉपलेट इन्फेक्शन, क्लोज कॉन्टैक्ट. ये किससे आया था, ये इट कम फ्रॉम द एनिमल सच एज बैट्स और पेंगोलिन. पेंगोलिन और बैट्स से जो था वो रिपोर्ट हुआ था. और हमारे पास ये कैसे पहुंच गया, ह्यूमन्स तक कैसे पहुंच गया, विद द क्लोज कॉन्टैक्ट और द ड्रॉपलेट इन्फेक्शन. जैसे आपको पता ही है, सबको बहुत कॉमन है आजकल ये चीजें, कि जैसे कफ और स्नीजिंग कर रहे हैं उसी के लिए हम लोग मास्क लगा रहे हैं. अगर कफ और स्नीज अगर कोरोना पेशेंट करता है तो वी ऑल्सो गेट इन्फेक्टेड. सो इट इज एग्जाम्पल ऑफ ड्रॉपलेट इन्फेक्शन. द नेक्स्ट इज द बैक्टीरिया बॉर्न डिजीज. दैट मीन्स द बैक्टीरिया, some bacterial diseases which are present in animals are being transmitted to the human by the different modes of transmission. For example, is the anthrax. Anthrax is caused by the Bacillus anthracis is the bacteria which causes this disease. And it occur in naturally ये cattle में होता है, sheep, horses, goats में होता है. लेकिन हमें भी ये हो सकता है. कैसे, अगर हम इस bacteria के spores को अगर inhale कर लेते हैं या हम bacterial spores के close contact में आते हैं तो हमें भी bacillus anthracis जो है वो attack कर देता है. And the symptoms are this skin, स्किन में रैशेज आ जाते हैं और द स्किन दैट बिकम्स, उसमें ब्लिस्टर्स जो है, स्वोलन ब्लिस्टर्स जो है वो आ जाते हैं. ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं. दैट वन मोर एग्जाम्पल इज द प्लेग. प्लेग इज कॉज बाय द पैथोजन कॉल्ड एज यर्सीनिया पेस्टिस. तो इस वाले जो बैक्टीरिया है इसका नेचुरल होस्ट कौन है, रैबिट्स हैं, हेयर्स हैं, गोट्स हैं. लेकिन ये हम तक कैसे पहुंच जाता है कि इन रैबिट्स के ऊपर या हेयर्स या गोट्स को जो है एक फ्ली बाइट करती है. फ्ली जो है जीनोप्सला क्योप्स आपको आगे आएगा यहाँ पे, इसी बुक में आप पढ़ेंगे डिटेल में इसकी मॉर्फोलॉजी के बारे में. जीनोप्सला क्योप्स जो फ्ली है, रैट फ्ली जिसको बोलते हैं, अगर ये इसको बाइट करे उसके बाद हमें बाइट कर ले तो प्लेग जो है वो हमें भी हो जाता है. प्लेग भी बहुत टाइम पहले काफी ज्यादा फैला हुआ था. तो दीज आर द सम एग्जाम्पल ऑफ द बैक्टीरियल बॉर्न डिजीज. मेनी मोर डिजीज आर गिवन इन योर बुक. फॉर एग्जाम्पल इज योर ट्यूबरक्लोसिस कॉल्ड बाय द माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्ले. और ये कैटल में, डियर में, कार्निवोरस एनिमल्स में होता है. और इट इज अ एयर बॉर्न डिजीज. अगर इन एनिमल्स को है और आप अगर इनके क्लोज कॉन्टेक्ट में आते हैं तो हमें भी जो है वो ट्यूबरक्लोसिस, पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस हो सकता है. ठीक है. सिम्टम्स आर द कफ, चेस्ट पेन एंड द ब्लड इन द बॉर्न स्पूटम. योर इन द स्पूटम में जो है वो ब्लड आ जाता है. नेक्स्ट इज द प्रोटोजोन बॉर्न डिजीज. प्रोटोजोन्स की वजह से जो डिजीज होते हैं, जूनोटिक डिजीज है. मींस जो डिजीज किसी एनिमल को है लेकिन हम तक कैसे पहुंच रहा है. फर्स्ट एग्जांपल इज द अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस. दिस अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस इज सीन इन द एनिमल्स विच आर वाइल्ड और द डोमेस्टिक लाइफ स्टॉक. इन एनिमल्स में होता है लेकिन हम तक कैसे पहुंचता है. एक फ्लाई है ग्लोसिना पालपेलिस और द सेक्सी फ्लाई. ये इस ये जो हमारा डिजीज है दैट इज द कॉजिंग दिस स्लीपिंग सिकनेस, इसका जो पैथोजन है वो एक प्रोटोजोन है. इट बिलोंग टू द फाइलम प्रोटोजोआ एंड द नेम ऑफ द पैथोजन इज ट्रिपैनोसोमा गैमिन्से, ट्रिपैनोसोमा ब्रुजाइक गैमिन्से. तो ये जो पैथोजन है ये बेसिकली इन एनिमल्स के अंदर है, वाइल्ड एनिमल्स के अंदर है, डोमेस्टिक लाइफ स्टॉक के अंदर है. लेकिन ये जो फ्ली है आपका, ये जो फ्लाई है दैट इज द सेक्सी फ्लाई, ये इन एनिमल्स को बाइट करेगी फिर आपको बाइट करेगी तो हमें भी ये स्लीपिंग सिकनेस हो जाएगा. इट इज ऑल्सो अ वेरी कॉमन डिजीज इन द अफ्रीकन कंट्रीज. सो इट्स नेम इज अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस एंड सिम्टम्स आर द फीवर, हेडेक एंड द लिम्फ नोड्स दे गेट स्वोलन. नेक्स्ट इज द लेशमानियासिस. लेशमानियासिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज द काला अजर. इट इज कॉज बाय अ फ्लैजिलेट कॉल्ड एज द लेशमानिया डोनोवानी. लेशमानिया डोनोवानी जो है वो अगेन एक प्रोटोजोन है. ये नेचुरली प्रेजेंट होता है डॉग्स में, रोडेंट्स में प्रेजेंट होता है. लेकिन जो एक फ्लाई है, सैंड फ्लाई, फ्ली बॉटमस, इसके काटने से जब ये इन डॉग्स रोडेंट्स को काटती है और उसके बाद हमें काट लेती है तो लेशमानिया जो है वो हमें भी हो जाता है. सो दीज आर द सम examples of the diseases which are प्रोटोजोन बॉर्न, जो एनिमल्स को होते हैं लेकिन ह्यूमन्स तक जो है वो पहुंच जाते हैं. सो सच डिजीज आर कॉल्ड एज द जूनोटिक डिजीज. द नेक्स्ट आर दी वॉर्म बोन डिजीज. वॉर्म्स जो है
चाहे वो आपके एसके हेलमेंथिस में आए चाहे टेप वॉर्म्स आए, इनको हम कॉमनली जो वो वॉर्म्स बोल लेते हैं। जो प्लैटी हेलमेंथिस है और जो एसके हेलमेंथिस, राउंड वॉर्म और फ्लैट वॉर्म्स, दोनों को हम वॉर्म्स में इंक्लूड करते हैं। ठीक है, तो हम कॉमन से एग्जाम्पल जो हमने पहले पढ़े भी हुए फर्स्ट में उन्हीं को देख लेते हैं। जैसे टेनियासिस, टेनियासिस इज कॉल्ड बाय द टेनिया सोलियम। तो ये टेनिया सोलियम नॉर्मली हमें कहां पे मिलेगा, पिग के अंदर मिलेगा, लेकिन इफ यू कंज्यूम द रॉ और अनकुक्ड पिग, पिग का जो मीट है अगर आप उसको खा लेते हैं और उसमें इस ये जो आपका पैथोजन है दैट इज टेनिया सोलियम, इसके अगर उसमें लार्वा प्रेजेंट है तो वो आपकी बॉडी में जाके भी वो डेवलप कर जाएंगे, जिससे आपको एब्डोमिनल पेन, वॉमिटिंग एंड इट मे ऑल्सो कॉल्ड एज दी डायरिया। ठीक है, तो ये कुछ एक सिम्टम्स हैं जो कि टेनियासिस के होते हैं। नेक्स्ट इज द एकानोकोकोसिस। एकानोकोकोसिस और द हाइड्रेटेड वॉर्म, इट इज कॉल्ड बाय द हाइड्रेटेड वॉर्म। नाउ द पैथोजन इज एकानोकोकस। ठीक है, जैसे टेनिया को कौन, टेनिया से क्या डिजीज हो रही है, टेनियासिस, ऐसे ही एकानोकोकस से कौन सी डिजीज हो रही है, एकानोकोकोसिस। एकानोकोकोसिस का जो नेचुरल होस्ट है वो है डॉग है, फॉक्सेस हैं, जैकल्स हैं, लेकिन ये हम तक कैसे पहुंचाता है, वी टेक द कंटामिनेटेड फूड। अगर हम कंटामिनेटेड फूड ले लेते हैं, जैसे ये जो एकानोकोकोसिस है इसके जो एग्स हैं जब वो लिबरेट होंगे तो वो एग्स जो है अगर वो आपके फूड तक पहुंच जाते हैं या आप जो वाटर ड्रिंक कर रहे हैं उस तक अगर ये पहुंच जाते हैं, देन यू गेट सफर फ्रॉम द एकानोकोकोसिस। तो दीज आर द सम एग्जाम्पल्स ऑफ द वॉन बॉर्न जूनोटिक डिजीज विच नेचुरली अकर इन सम एनिमल्स बट रीच टू अस बाय सम मीन्स ऑफ द ट्रांसमिशन। सो दीज आर द एग्जाम्पल्स एंड लास्ट टॉपिक ऑफ द चैप्टर इज द मोड ऑफ ट्रांसमिशन। ये हमने अभी पढ़ लिया कैसे कैसे हम तक पहुंच रहा है ये सब चीजें, कैसे ये डिजीजेस जो बेसिकली एनिमल्स में होते हैं बट दे रीच ह्यूमन बाय कंटामिनेशन ऑफ द फूड एंड वाटर। फूड और वाटर कंटामिनेशन अगर हो गया तो आप तक पहुंच जाएंगे ये डिजीज जो एनिमल्स के हैं, ये जूनोटिक डिजीज। सम डिजीज दे रीच अस विद द कंटैक्ट ऑफ द फार्म एनिमल्स। ठीक है, बर्ड फ्लू जो है या आपकी लेप्रोसी वगैरह जो है वो एनिमल डिजीज हम तक पहुंचते हैं वेन वी कम इन कंटेक्ट विद अवर फार्म एनिमल्स। वाइल्ड एनिमल अटैक्स, जो डॉग्स हैं या अगर उसको रेबीज है तो वो रेबीज अगर आपको वो अटैक करता तो रेबीज हमें भी आ जाता है। ऐसे इंसेक्ट वेक्टर्स हैं, बहुत सारे ऐसे वेक्टर्स हैं, चाहे वो आपका लेशमानिया है, चाहे वो आपका फ्रीक्वेंसी सिकनेस है या जीका वायरस है, ये सभी जो है वो फ्लाइज, ये इंसेक्ट वेक्टर्स हैं, उनकी हेल्प से हमें हमारे पास पहुंच जाते हैं। थ्रू पेट एनिमल्स, अभी हमने देखा पेट एनिमल्स जो रिंग वॉर्म्स है, जिराडियासिस, ये कुछ एक डिजीजेस हैं जो कि पेट एनिमल्स की वजह से हमारे तक पहुंच जाते हैं। नेक्स्ट इज दी ड्रॉपलेट इन्फेक्शन, अभी हमें पता है COVID-19 जो है वो ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से होता है। नेक्स्ट इज दी बॉडी फ्लूड ट्रांसमिशन, ये वेस्ट नाइल फीवर और इबोला वायरस का जो फीवर है ये भी बॉडी फ्लूड ट्रांसमिशन से हम तक पहुंचते हैं। सो दिस इज ऑल अबाउट अवर चैप्टर दैट इज द इंट्रोडक्शन टू द होस्ट पैरासाइट रिलेशनशिप। बेटा बिल्कुल सिंपल सा चैप्टर है ये, इसमें बहुत सारे एनिमल्स और जो पैथोजेंस आपको दिए हैं या आपने पहले ही जूनियर क्लासेस में पढ़े हुए हैं तो आपको ये इजी होगा करने के लिए, तो ये आप चैप्टर अपने अच्छे से कर लेना है। ठीक है, सो दैट्स ऑल फॉर टुडे, वी विल स्टार्ट विद अवर नेक्स्ट चैप्टर टुमारो। बिफोर दैट आई विल गिव यू सम असाइनमेंट and you have to complete that assignment, you have to write that assignment notes in your assignment copy that will be checked when your college will be open. ठीक है, तो assignment में जो questions दूंगी जैसे last time मिलते थे वो questions आपने अच्छे से अच्छे diagrams के साथ जो है वो note down करने हैं। So that's all for today. Thank you.